हाँ जी हाँ जी हाँ जी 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 शहर जाता होगा या पहले अभी नहीं, शाम के टाइम तो उससे भी ज़्यादा ये भी तो निकाल लिया वही बोल हमारा जो ना हमने जो बुल रखा है ना पहले तो इसकी ये गाय हम जो दूध ले रहे हैं इस गाय को अच्छा इसकी मदर है उसकी आगे मदर ये 4-5 जगह पे ना हमारे पास रिकॉर्ड है 25-26 लीटर से कम कभी भी किसी सीजन में कम नहीं होता। लगा ये लोकल ब्रीड है। ये सही बात और वो फ्रीजन जब इसका क्रॉस आएगा ना तो वो बेहतरीन होगा। वो क्रॉस ये है अच्छा। ये और ये ऐसे मुख्तलिफ ये अभी सबसे छोटी है ये वाली ये हाँ ये तो अभी है ना 1 महीने तक सूझेगी ये और ये तकरीबन आया कोई अभी मेरा 20 महीने की होगी अच्छा ये वाली हाँ जी इधर पानी लगा ही नहीं उधर चल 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 नंदी खोल के ना जरा पढ़ के बाबा इधर क्या करें पानी गाड़ी का ओ ठीक है यार उधर बुला ना उधर पकड़ ना
आप जो है ये चारा ये कितनी देर यहाँ पे खाती हैं ये वाली जो है भैंसे जो है, कितनी देर आप इसको खोलते हैं? ये चराई वाला? हाँ जी, ये कितनी देर आप? एक दिन में कुछ तकरीबन 2 घंटे। अच्छा, एक दिन में 2 घंटे? 2 घंटे लाजमी। अच्छा, और इसको सुबह शाम भी कर सकते हैं कि कभी सुबह कर दे तो कभी शाम को? करते हैं कि सुबह जब ओस जाती है ना, ओस ख़त्म हो जाती है जी जी, उसके बाद इस चारे के बारे में। हाँ, ये लुसर है जी, ये तकरीबन चलता है कुछ 7-8 महीने। अच्छा, ऐसे इसको संभाल के रखा जाए तो ये 12 साल तक भी चलता है। अच्छा, हम लोग हर साल नया बीज डाल देते हैं। नया बीज डालने से वो पैदावार अच्छी हो जाती है, ज़मीन को ज़्यादा अच्छी तरह तैयार हो जाती है। वैसे तो वो रख भी ले तो उसमें फ़र्क नहीं पड़ता। बेहतर यही होता है कि हर साल नया बीज डाल के ना तो नए तरीके से फिर इसको बो लिया जाए। सेहत ख़राब हुई है, दूध इसने एक दिन बहुत ज़्यादा पी लिया और सारे का सारा पी लिया। अच्छा, 10-12 kg एक टाइम पे पी लिया। वो जो तीसरे नंबर पर खड़ी है।
4 नस्लें उसके फादर की तरफ से, 3-4 नस्लें हमने गाय की तरफ, फिर हमने इसका कोई किया। इसकी एवरेज उससे कम है। किससे कम है इसकी? वो साहिवाल फ्रीजन है ना जी। साहिवाल फ्रीजन का रिकॉर्ड जो है सबसे अच्छा है जी। और ये इसका नाम क्या है? ये साहिवाल है, जो पाकिस्तान की नस्ल है साहिवाल जी। ये 10-12 किलो एवरेज के हिसाब से 305 दिन। जी दोबारा बताएं। साहिवाल फ्रीजन ठीक है। ये भी कितना अभी दूध देती है? ये भी वो जब ये पहली दफ़ा सुई है जी। ये अभी दूध दे रही है 22-23 किलो डेली। साहिवाल फ्रीजन है ये भी। किलो एवरेज आती है इसकी 305 दिन की। ये साहिवाल फ्रीजन का एक ही रिजल्ट है सबका। ये 25-26 किलो देती है। वैसे एवरेज इसकी 205 किलो जो है ना डेली की बन जाती है 305 दिन की। इसका नाम दोबारा बताएं जी, कौन सी है ये? साहिवाल जर्सी फ्रीजन। ठीक है। तीन मिक्स है। नाम रखे हुए जिस उस नाम से बुलाया ना उसी नाम से फिर आती हैं। जब वो जो जोड़ी हो जाती है तो उसका नाम उसके छोटे के नाम से पुकार लेते हैं। अच्छा। कि जैसे एक का नाम है कमली तो वो कहते हैं कि एक का नाम कमली है तो जो उसकी बच्ची आ गई उसका नाम छोटी कमली कर दिया। तो इसी तरह फिर किसी का अगर ज़्यादा हो जाए तो फिर नाम उसको चेंज कर देते हैं। आगे रोक दो। ले लें। मैं ले ली। ठीक है जान देना जान दे। मादा ना है कमली। अंकल जी हाथ लगा के जरा दसना है ऐसा पता चलेगा। ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਕਮਲੀ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਛੋਟੀ ਕਮਲੀ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਇਸ ਵਕਤ ਟੌਪ ਕਰ। ਇਹਦੀ ਏਜ ਬਹੁਤ ਕਮ ਹੈ, ਤਕਰੀਬਨ 21 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਇਹ ਬੱਚਾ ਦੇ ਹੈ। फिर ज़रा खराब होएगा बाबा अगले महीने टप जा पर चिकड़ ही ना बढ़ जाए डंगर। चढ़ के चढ़ इसके ऊपर।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी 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 नहीं देखते आइए ना जाके आज आज कोई गल नहीं करें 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 बंद, ये भी आपका रिकॉर्ड करना है। पानी बांध लाएगा शाम ना बंद। हाँ जी कोई बात नहीं नहीं जरूर तेरी कुछ डाल है ठीक है बात सही हाँ जी एक महीने से लेकर 3-4 महीने तक के हैं सारे 4-4 महीने के ये छोटे हैं ये कितने दिनों के हैं? ये कितने अरसे के? ये 1 महीने का जी बाकी इससे कम को 15 दिन का 20 दिन का अच्छा अच्छा जी इनके बारे में बताएं। ये था 9 के हैं मॉडल 9 मॉडल के हैं ये सारे 9 मॉडल से मुराद ये मुक्तसर ये 2009 है ना अच्छा अच्छा 2009 के 2009 के हैं 2009 से शुरू से लेके 2009 के लास्ट तक के हैं अच्छा कुछ 4 महीने का 5 महीने का 6 महीने का 8 महीने का 10-12-11 महीने तक के हैं सारे मिक्स हैं सीमन जो ना वो एक चीज़ का बीज है ना इसका जी जो हम मसनूई तरीके से करते हैं तो ये अच्छे बीज जो हैं वो गवर्नमेंट ला के देती थी ठीक है अभी वो कुछ प्राइवेट कंपनियां भी आ गई हैं जी जी हमें तो उन पर यकीन नहीं है कुछ अच्छा जितनी देर उसका रिकॉर्ड हमारे सामने ना आए ठीक है हम कैसे यकीन करें ठीक है ज़ाहिर है हमें पहले रिकॉर्ड दें जी वो तो वैसे ही लिखा होता है ना जी जी वैसे लिखने से पढ़ने से वो बोगस रिकॉर्ड है सारा वो तो जाहिर है साबित हो रिकॉर्ड होना चाहिए प्रैक्टिकल रिकॉर्ड होना चाहिए ना जी। फिर रिकॉर्ड तो खुद बताता है जानवर का उलिया बता देता है जानवर की शक्ल बता देती है एक सहीवाल की नस्ल है सहीवाल की नस्ल जो है ब्राउन कलर की है जी जब उसका कलर चेंज होगा जाहिर है वो सहीवाल की नहीं है हाँ जी सही तो बात यह है कि किसी चीज़ को रिकॉर्ड में रखना यही काम है सर अच्छा कोई जानवर हमारे पास तो ऐसा कोई जानवर नहीं है जिसका हमारे पास रिकॉर्ड नहीं है और ना ही कहीं से परचेज हुआ हुआ एक भी जानवर हमने परचेज नहीं किया हमने खुद तैयार किए हैं न कम जानवरों से अच्छे जानवर बनाए हैं और आपको इस फील्ड में तकरीबन कितना अर्सा हो गया है कितने साल होंगे इस फील्ड में आपको जी मुझे तो अपने वो 35-40 साल तो मुझे हो गए हैं ठीक है पीछे से मैंने तो विरासत में मिला ठीक है आगे आपके अभी बच्चे
हाँ जी, वो भी कर रहा है इंशाल्लाह। इसके लिए MBA किया है और MBA करके इसी लाइन में आ जाएंगे। हाँ जी।
बस वड्डी रखो वो अपने चल ला ले चल तू इसमें आप वीडियो बना रहे हैं ज़्यादा? हाँ सारी वीडियो पिक्चर से नहीं बनाता मैं इस पर इसका फ़ायदा इससे उठा लेता हूँ, दोनों काम करता हूँ।
अरसा तो क्या कंजरों के पास भी बड़ा डीजल नहीं अच्छा ये भी आप ही के ये वेरी गुड बड़ी खुशी हुई यार आपसे मिलकर ये चीज़ें देख के ठीक है जी चलें बस ऐसा कम्बिनेशन चाहिए हमारे सामने वो ट्रैक्टर है वो मैं क्लोज करूँगा शॉट सामने नहीं आ रहा